चलो दोस्तों, मैं टेक्नोलॉजी का स्वागत है। मेरे टेक्नोलॉजी का नाम है सोनू टेक 20। आज बात होगा InShot लेके। InShot में कैसे साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं। वाओ। InShot ओपन कर लो। ओपन करने के बाद कैसे, यहाँ पर जो म्यूज़िक का बटन देख रहे हैं, म्यूज़िक पे क्लिक करो। म्यूज़िक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो इफेक्ट्स है, इफेक्ट्स पर क्लिक करो। इफेक्ट्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे मिल जाएगा इफेक्ट्स। अब इफेक्ट्स दे सकते हैं। अब इफेक्ट्स, बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाएगा। यहाँ पर स्क्रॉल करते रहे, यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट है। अब जिस इफेक्ट चाहिए उस इफेक्ट दे सकते हैं। और भी एक चीज़ है, अब यहाँ से म्यूज़िक, बैकग्राउंड म्यूज़िक भी लगा सकते हैं। कैसे, यहाँ पर देखो साइड में जो है ऊपर बैकग्राउंड म्यूज़िक भी लगा सकते हैं आप। सो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, दूसरे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर देना।